हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अनिल और आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं सीलिंग फैन जो पुराना है उसकी पेंट करने वाले हैं। तो इसकी आप कंडीशन देख लीजिए किस तरह की हो गई है। ये देख लीजिए इसकी कंडीशन। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि मैं इसी तरह की पेंट और पॉलिश की वीडियो हमेशा लाता रहता हूँ। तो इसकी कंडीशन देख लीजिए आप किस तरह की हो गई है। पहले इसके ऊपर सिल्वर कलर का पेंट था और पूरा ख़राब हो चुका है। तो शुरू करते हैं फिर। सबसे पहले एक स्क्रू ड्राइवर से जो इसकी पंखुड़ियाँ लगी हुई हैं इनको निकाल लेंगे। ये दो पेंच लगे होते हैं पंखुड़ी में, इनको खोल लेंगे। उसके बाद में इसके ऊपर लगाना है 220 नंबर का वाटरप्रूफ रेगमाल। ये 220 नंबर का रेगमाल है। इससे इसकी अच्छी तरह से रगड़ाई कर लेंगे ताकि जो मैल वगैरह लगी है, जहाँ पे पेंट खराब हुआ है, सारा साफ हो जाए। इसको अच्छी तरह से दबा के मारना है रेगमाल। उसके बाद में कपड़े से साफ कर लेंगे इसे अच्छी तरह से, ताकि मिट्टी वगैरह साफ हो जाए। उसके बाद में फिर इसके ऊपर हमें करना है पेंट। ये पीयू पेंट है, पीयू पेंट, इनेमल पेंट। इस पंखे में लगभग 100 ग्राम पेंट लगना है। तो ये पेंट मिलेगा आपको जो कार पेंटिंग की दुकान होती है वहाँ पे मिलेगा, क्योंकि वो खुला दे देते हैं पेंट। बाकी जो नॉर्मल पेंट की दुकानें हैं उनके पास से 1 लीटर की पैकिंग ही मिलेगी। तो आप उनसे कह देंगे कि मुझे 100 ग्राम पीयू पेंट चाहिए, तो वो दे देंगे आपको बना के। कलर आप कोई भी बनवा सकते हैं वहाँ जाके। तो ये मैं पीयू पेंट करने जा रहा हूँ। इसके ऊपर आप पीयू पेंट, डीको पेंट या इनेमल पेंट भी कर सकते हैं। ये है इसका हार्डनर। ये 1 लीटर पेंट में लगभग 200 ग्राम तक हार्डनर पड़ता है इसका। और थोड़ा सा पड़ेगा इसमें पीयू थिनर। ये पीयू थिनर है। पीयू पेंट की लाइफ थोड़ी सी ज़्यादा होती है। अगर आप पीयू पेंट करेंगे तो इसके ऊपर मिट्टी वगैरह जल्दी नहीं जमती। बाकी अगर इनेमल पेंट या डीको पेंट करेंगे तो उसके ऊपर मिट्टी जम जाती है जल्दी से थोड़ी सी। बाकी आप कर सकते हैं पेंट। तो ये मैं मारने जा रहा हूँ पेंट। कलर आप कोई भी चॉइस कर सकते हैं अपनी मर्जी के हिसाब से, जो भी कलर करना हो आपको। इसके ऊपर 1 कोड ही लगना है, क्योंकि इसकी 1 कोड से ही सेटिंग हो जाएगी। डबल कोड मारने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर फिर भी मारने की जरूरत पड़ती है, लगता है आपको सही नहीं हुआ, तो डबल कोड भी मार सकते हैं सूखने के बाद में। और ये हो गया। इस पीयू पेंट में शाइनिंग भी बढ़िया होती है। ये देख लीजिए पूरी शाइनिंग है इसमें। शायद कैमरे में नज़र ना आ रहा हो आपको, लेकिन शाइनिंग बहुत बढ़िया है इसमें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि मैं इसी तरह की पेंट और पॉलिश की वीडियो हमेशा लाता रहता हूँ। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।